बैकडोर सिलेक्शन, ये क्या होता है भाई? चलो लेट मी क्लियर दिस अप फॉर यू। मोस्टली मेरे इनबॉक्स में एक ही मैसेज आया हुआ रहता है, मैम आई वांट टू बिकम अ कैबिन क्रू। बट जब मैं उनसे पूछती हूँ इंटरव्यू दिया है, तब मुझे जवाब मिलता है नो मैम। एंड देन दे से पर हमने सुना है बैकडोर से भी सिलेक्शन होता है। सो लेट मी टेल यू वेरी क्लियर टू ऑल ऑफ यू गाइस, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। रिक्रूटर्स पैसे नहीं लेते हैं, ये सिर्फ एक रूमर है। प्लीज डोंट फॉल फॉर इट। आई नो आपको कैबिन क्रू बनना है गाइस, तो बस एक ही रास्ता है, अटेंड द इंटरव्यू, गिव योर बेस्ट एंड गेट सिलेक्टेड ऑन योर ओन मेरिट। सो देयर इज नो शॉर्टकट एंड नो बैकडोर एंट्री। ऑनेस्ट, आपका सिलेक्शन सिर्फ और सिर्फ आपके परफॉर्मेंस पे होता है, योर ग्रूमिंग, योर कम्युनिकेशन एंड योर पर्सनैलिटी। सो प्लीज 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 स्टे अलर्ट, stay away from all this fraud and believe in your hard work. And I'm here to guide you with the right information at all time, the safe, honest and correct way to become a cabin